भारत के सभी राज्यों की खबर SNS न्यूज चैनल पर, खबर जो आपको रखे सबसे आगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं SNS टीवी और मैं हूं जुगल किशोर। आइए देखते हैं हमारे संवाददाता आशीष सिंह की यह रिपोर्ट। आशा महाविद्यालय बाबतपुर में आज आयोजित होने वाला रक्षाबंधन महोत्सव 2026 अत्यधिक बारिश और जलभराव के कारण रद्द कर दिया गया है। पिंडरा विधायक डॉक्टर अवधेश सिंह ने कार्यक्रम रद्द होने पर बहनों एवं क्षेत्रवासियों से खेद व्यक्त किया। उन्होंने सभी बहनों से रक्षाबंधन का पावन पर्व हर्षोल्लास और भाईचारे के साथ मनाने तथा अपना आशीर्वाद प्रदान करने की अपील की।